बरकातहू बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मैं हूं आपके साथ हकीम मोहम्मद अलावर हुसैन और आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल हिकमत और किमिया में वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम जिस नुस्खे की बात करेंगे ये कमाल का नुस्खा आपके लिए लेकर आया हूं कुश्ता फौलाद का आपको पता है कुश्त फौलाद जो है वो साले खून पैदा करता है जिगर ़़ोफ़ बह और जिस्मानी कमज़ोरी के लिए बहुत ही मुफीद चीज़ है जिगर अमराज के लिए बहुत ही कमाल की चीज़ है और इंसानी जिस्म के अंदर गर्मी के लिए कि बहुत ही मुफीद नुस्खा है जैसे अरकान के मरीज हो गए जैसे शुगर के मरीज़ हैं तो उनके लिए फौलाद एक बहुत ही कमाल की चीज़ है अब ये कमाल का फौलाद है आप बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं आपने करना क्या है कि हरा कसीस ले लेना है बीस तोले सोडा बेकारे भी ले लेना है बीस तोला अब आपने दोनों को अलग अलग बारीक पीस लेना है अच्छे तरीके से बिल्कुल पाउडर कर लेना है तो बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेना है इसको सफूफ बना लेना है फिर आपने हर एक को डेढ़ सेर पानी में हल कर लेना है और उन दोनों पानियों को आपस में मिला लेना है फिर एक किशम का जोश पैदा होगा और जब वो ठंडा हो जाए तो ऊपर का पानी आपने निथार लेना है और नीचे वाली दवा को आग पर आपने खुश्क करना है और खुश्क करने के दौरान आपने उस दवा के अंदर लकड़ी हिलाते रहना है लकड़ी हिलाने का मकसद क्या है अगर आप लकड़ी नहीं हिलाएंगे तो उसका रंग तब्दील नहीं होगा और अगर आप उसमें लकड़ी हिलाते रहेंगे तो वो जो उसका कलर है ना वो सुर्ख हो जाएगा जैसे फुलाद का कलर सुरख होता है तो लकड़ी हिलाने से उसका कलर भी चेंज होता रहेगा वो सुर्ख होना शुरू हो जाएगा अब वो सुरख हो जाएगा वो जब उसके अंदर आग पर रखे तो बिल्कुल खुश्क हो जाए पानी और तो आपने उसको वहाँ से उतार लेना है और फिर से उसको बारीक सफ़ूप में पीस कर रख देना है आपका फलाद तैयार हो चुका है अब दोस्तों इसको इस्तेमाल कैसे करना है मख्तलफ़ अमराज के लिए मुख्तु तरीके से इसको इस्तेमाल करना है दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही आपको घंटी का बटन नज़र आएगा उस पर भी क्लिक कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे और आप उससे फ़ायदा उठाते रहें तो दोस्तों अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है अब आप इसको मरीज़ के मुताबिक मतलब जिस मरीज़ को जिस किस्म का मर्ज है उसके हिसाब से इस्तेमाल करवा सकते हैं वैसे जो इसकी खुराक होती है वो होती है आप गाय की लस्सी गाय की दही ले लें और दही को आध बलोड़ा बना लें मतलब तो उसमें थोड़ा सा झगड़ा मार के उसको बिल्कुल पतला नहीं करना और मक्खन भी नहीं, नहीं निकालना उसमें झगड़ा लगा कर आपने उससे आपने एक दरमिया साइज़ का कैप्सूल जो होता है दरमिया साइज़ का कैप्सूल दही के अंदर झगड़ा लगाकर उससे इस्तेमाल करना है एक हफ़्ता इन शजीम हर मर्ज़ से छुटकारा मिलेगा